दोस्तों बारिश के बाद हमारा सेटअप कुछ ऐसा लगता है और हमारे बर्ड्स बारिश के बाद काफी खुश हो चुके हैं क्योंकि ऐसा मौसम हमारे परिंदे देखने के लिए काफी तरस गए। मुर्गी भाई मेरी पूरी की पूरी पागल हुई है कि भाई मुझे बाहर निकाल दो। चलो शाबाश आ जाओ। तो इन सब चिकन में यार हमारी एक चिकन जो है ना वो बड़ी हो चुकी है, मतलब वो कुड़क है जो है ना यहाँ पे आके ही देखे अंडा दे रही है और इसने यहाँ पे अंडा भी दिया हुआ है। क्या इस एक अंडे के ऊपर मैं इस मुर्गी को बिठा दूं? मैं इस एक अंडे के ऊपर मुर्गी को नहीं बिठा सकता क्योंकि टाइम जाया हो जाएगा। ये वो मुर्गी है जिसने ये अंडा दिया हुआ है और ये कुड़क हुई है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम इसके बच्चे लाजमी निकलवाएंगे।